गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून गाइस, वेलकम टू द व्लॉग। तो वीकेंड और कल के विंडस्टॉर्म के बाद आपको मैं थोड़ी बहुत हाल दिखा दूँ। बहुत ही गंदा विंडस्टॉर्म था कल। तो सुबह का तो हालत ख़राब ही थी, उतनी विंड चल रही थी। अभी जा रहे हैं एक पार्सल लेने के लिए अमेज़ॉन लॉकर। इसके पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। थोड़ी थोड़ी बारिश भी आ रही है, विंड अभी भी है, बट यार कल से बहुत कम है। तो ये एक चीज़ देख लीजिए, विंडस्टॉर्म ने क्या हालत किया। पूरा बैकयार्ड ही ख़त्म कर दिया। इस गाड़ी की तो पूरी लग गई है, आप देख सकते हैं गाड़ी। यहाँ पे भी है, एक जगह पे नहीं, 2-3 जगह पे हालत ख़राब हुई है। यहाँ पे भी सेम हाल है। इतना तो मैंने नहीं सोचा था। यस, सेम ओवर हियर। इधर भी उजड़ गया पूरा। नहाओ बट या तो ये हाल हो चुका है कुछ विंड के बाद। हवा बहुत ही ज़्यादा थी। अराउंड मिनिमम 30 to 40 माइल्स था। ये बच गया, लेकिन अंदर हालत तो थोड़ी ख़राब है। तो झुकना पड़ेगा, अभी झुकना पड़ेगा। लेस ओपन हो गया है। इशूज़ का यही पता नहीं जब मेरे को लेस क्यों बनाया थी। तो अभी चलते हैं। ओह, यहाँ पे भी कुछ नहीं, यहाँ पे सेफ है, यहाँ पे इतना कुछ हुआ नहीं है। लेकिन आप झाड़ दे सकते हो, इस पर पत्ते थे ना, थोड़े दिन पहले वीडियो में दिख रहा था। पूरा गायब हो चुका है। सो यहाँ पे बन रहे हैं हमारे रेड चटनी के लिए चूरा। सो यहाँ पे अपना वड़ा पाव फाइनली बन रहा है। गर्दी मत करो, वड़ा पाव गर्दी मत। ये देखो ये पगा पाव, नाशिक आठवतंय का? पाव पाव वड़ा, उल्टा नाशिक वड़ा पाव, नाशिक स्टाइल। ये भी हम ट्राई करेंगे आज। एंड बैटर भी रेडी हो चुका है और हमारी चटनी भी रेडी है, ग्रीन चटनी एज वेल एज रेड चटनी। सो नेक्स्ट है सिर्फ फ्राई करना बाकी है। यस। तो ये आप देख सकते हैं, ये इतनी सारी जो एफर्ट होती है कलेक्टिव एफर्ट होती है हमारी। वीकेंड में कुछ ना कुछ ट्राई करते हैं, तो ये कलेक्टिव एफर्ट, इसमें सब कुछ मसाला विसाला वो बनाते हैं, और जब व्लॉग का टाइम आता है तो हम बीच में आ जाते हैं। थैंक यू। सो गाइस, आज हमारा वड़ा पाव रेडी है। प्लीज ब्रिंग दी पाव। पाव कुठे अण्णा? वड़ा पाव के बिना अधूरा है। ये वैभव स्टाइल है, कांदा के ऊपर चटनी, उसमें कोरिएंडर। ये सबसे औसम बना है चटनी, मुझे बहुत अच्छा लगता है। वी ट्राइड टू मेक ऑथेंटिक स्टाइल वड़ा पाव। हमारा फेवरेट शेफ है संजोत खीर, हम उसका हमेशा रेसिपी फॉलो करते हैं, राइट? लास्ट टाइम पाव भाजी बनाया था, बहुत ऑथेंटिक और ऑसम बनी थी।
शाम के बज गए हैं 4 4:30 और हम कर रहे हैं वीकेंड का लंच इन इवनिंग बोलो किधर इन इवनिंग। ये पाव, ये हमारे कांदा लहसुन लाल चटनी, ये हमारी हिरवी चटनी और ये हमारे वड़े। हिरवी चटनी या हरी चटनी? भाई सबको मिर्ची दिखा दूं, मिर्ची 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 मिर्ची। सो गाइस इस व्लॉग को एंड करने का वक्त आ चुका है एंड आप देख सकते हैं बहुत स्टॉर्म चल रहा है बाहर। सो बाहर थोड़ा कम जा रहा है, वीकेंड भी नहीं जा पाए इस बार। यस बहुत ही ड्रेडफुल, मतलब काइंड ऑफ विंडी था, सो अवॉइड किया बाहर जाना। उसके अलावा अब इंडिया में धीरे धीरे समर अप्रोच हो रहा है, तो मैंगो सीजन इज़ अबाउट टू बिगिन। तो हम इस बार थोड़ा मैंगो बिजनेस सोच रहे हैं इंडिया में करने का। सो उसके रिलेटेड स्टेटसेस अपडेट हो जाएंगे इन इंस्टाग्राम एंड इन व्हाट्सएप ऑल्सो। सो उसका जो मोस्टली प्लान हो, मतलब कैसे मैंगोज डिलीवर करना है ऑल, सब कुछ अपडेट होगा धीरे धीरे। आपको कैसे कांटेक्ट करना है या फिर किसी को चाहिए तो या वी आर अवेलेबल फॉर दैट एंड दैट। आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। होप करते हैं आप सेफ है, हम यहाँ पे भी सेफ हैं टोटली। एंड आपको ब्लॉग अगर यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब इट एंड शेयर इट। टिल देन बाय बाय।